तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? देखिए, आज का क्वेश्चन दिया हुआ हमारा टाइम मेंबर का। कह रहा है कि ए अकेला किसी काम को 10 दिन में कर रहा है, बी उसी काम को 15 दिन में, तो दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे? ठीक है, तो इसका नॉर्मल सूत्र होता है, फॉर्मूला ए इंटू बी और ए प्लस बी। अगर हम इस पर रखेंगे तो 10 और 15 और ये हो जाएगा 10 प्लस 15, ये हमारा 150 हो जाएगा, ये हमारा 25 और फिर ये हमारा हो जाएगा 6। इस क्वेश्चन को लाने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, और इसका चैनल इसको सॉल्व करके कमेंट में आंसर कर दे देना, ठीक है।